Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज तांडव रचिब कालबैशाखी तांडव रचिब भयंकर कालबैशाखी 8 जिला को सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग तेज जाना केउं सब जिला कौन होती डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व कभी भी सब्सक्राइब करनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिथांतु तेज 8 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग घड़घड़ी सह मध्यम धरणर वर्षा माने येलो वार्निंग किछि जिले में प्रबल बर्षी पारे 8 जिला यथा बरगढ़ बलांगीर सोनपुर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर नुआपड़ा बौद्ध को 3 घंटा येलो वार्निंग देखा गले कालबैशाखीर प्रभाव में राज्य में तापमात्रा सामान्य ह्रास पाई तेज तातिर सामान्य आश्वस्ति मिली पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार राज्य पर बर्तमान एक पश्चिमा झड़ सक्रिय होता बेले वायुमंडल उपरिभाग में एक निम्न चापरेखा सृष्टि होइछे या सहित उपकूल ओडिशा रे एक गुरुचाप बलय सक्रिय रही है राज्य को प्रचुर मात्रा जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रवेश करुछे तेणु राज्य में बिजुली घड़घड़ी सह झड़ बात्या हेबार संभावना रही जहाँकि पाग अनुकूल रही पाणीपाग विभाग तेज पाणीपाग विभाग सद्यतम सूचना अनुसार झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ नुआपड़ा संबलपुर बरगढ़ बौद्ध सोनपुर बलांगीर अनुगुल और देवगढ़ जिलार केतक अंचल में मेघुआ पाग सह लगी रही हाल्का वर्षा तेज कालबैशाखी जो गत 24 घंटा मध्य राज्यर केतक स्थान में वर्षा हो जाए सेबल ट्विन सिटी भुवनेश्वर और कटक में यह वायु चलाचल प्रभाव में केतक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह हल्का वर्षा लगी रही राज्यर अनेक स्थान में आज सकाल सकाल पाग मेघुआ रहा सहित केतक स्थान में स्वल्प मध्यम धरणर वर्षा हो जाए।